क्या आपने कभी सोचा है कि इस ब्रह्मांड की सबसे तेज आवाज कितनी तेज हो सकती है? तो आज हम आपको इस ब्रह्मांड की सबसे तेज आवाज सुनाने वाले हैं। लेकिन उससे पहले इस पृथ्वी पर सबसे तेज आवाज एक ज्वालामुखी के फटने का था, जो 27 अगस्त 1883 को इंडोनेशिया के क्रकाटोआ आइलैंड पर विस्फोट हुआ था। ये आवाज इतनी तेज थी कि इसकी आवाज लगभग 5000 किलोमीटर दूर से भी सुनी जा सकती थी। तो आइए पहले इसकी आवाज सुनते हैं। और जो ब्रह्मांड की सबसे तेज आवाज है वो दो ब्लैक होल की टकराने की आवाज है। लेकिन शायद आप जानते होंगे कि स्पेस में आवाज नहीं सुनाई देती। तो जो आप सुनने वाले हैं उसे वैज्ञानिकों ने गुरुत्वाकर्षण तरंगों को साउंड में कन्वर्ट किया है। और ये आवाज जिन ब्लैक होल्स का है वो सूरज से लगभग 30 गुना ज्यादा बड़े थे। जब दोनों ब्लैक होल आपस में टकराए थे तो जितने भी सितारे ब्रह्मांड में ध्यान देने योग्य